नमस्कार अंकिता गोट फार्म आउ गोटे नुआ वीडियो को आपको स्वागत। एटी एक्चुअली वीडियो रे मु आपनको आमर छेली जो छुआ देते से विषय गोटे छोट अपडेट दूची। देखो आम छेली छुआ गुड़ाक सब एटा सब आमर किड गुड़ाक एबे जो गुड़ाक छुआ देते सब मल्टी कलर जो छुआ सब आमर होती देखु गोटा भी सिंगल कलर ना सब मल्टी कलर सब वेराइटी कलर गंजाम ब्रीड रे एक्चुअली कलर सेमती किसी गोटे टाइप ना भेराइटी कलर आस व्हाइट ब्लैक ब्राउन सब कलर पाइबे गंजाम ब्रीड रे ଆପଣ କିନ୍ତୁ ଯଦି ବ୍ଲାକ୍ ବେଙ୍ଗଲ ଦେଖିବେ ତ ସେଥିରେ ଆପଣ ଦେଖିବେ ଜେନେରାଲି ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍ ଆସେ କିମ୍ବା ଖଇରିଆ କଲର୍ ଆସେ ଏମିତି ଗୋଟେ ଦୁଇଟା କଲର୍ ଆସେ। ଗଞ୍ଜାମ ବ୍ରିଡ୍ରେ ଆମର ସବୁ ମଲ୍ଟି କଲର୍ ଆସେ ମାନେ ଏକ୍ଜାକ୍ଟଲି ଗୋଟେ କଲର୍ ବାଲା କିଡ୍ ଆପଣ ବହୁତ କମ୍ ପାଇବେ। ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ ମେଲ୍ କିଡ୍ ଏ ଦୁଇଟା ମେଲ୍ ଅଛନ୍ତି ଆ ଭିତରେ। या भितर डबल छुआ होती गोटे मार यहाँ आ गोटे तार पछपट अच्छी ये दुईटा हो डबल किड गंजाम ब्रिड दी टिकिया छुआ जोटा एटा सबू जाक आमर 20 दिन भीतर छुआ सब 20 डेज भीतर छुआ गुड़ाक एगुड़ाक आमर एक्चुअली कौन एवं पाइप जेन दिखाई 15 दिन बेले 4-5 दिन तले पाइप जेन दिखाई कर्मी औषध पुणी हाथ पाइप जेन दिहब जो डबल किड कहते यहाँ आ गए छुआ तार डबल किड हेले कौन देखो छुआ गुड़ा छोट आसवे ये साइज छोट आसवे एमाने ग्रोथ नवाटा बहुत कष्ट। यहाँ मेल किडटा होती किंतु यहाँ डबल किड जेहेतु यहाँ ग्रोथ नबनी यहाँ सिंगल किड यहाँ ताठू कम बयसर छुआ मैं ताठू कम दिन छुआ यहाँ किंतु यहाँ बड़ छुआ आसी तो प्रिफरेबली जो मैंने भावुं नंबर अधिका हेले खाली छुआ गुड़ाक माने भल हेबे माने आपण फार्म बढ़िबो सेटा मैटर नुहे आ भितर जो दीटा दुर्बलिया अच्छी एटा गोटे आ गोटे सेटा जोटा सेटा सेटा जोटा दुर्बलिया अच्छे सेटा सब डबल किड आ जोटाक हृष्टपुष्ट होती से सब सिंगल किड तो तेणु जोटाक आप जो भावुं खाली नंबर अधिका हेले छुआ अधिका संख्यार हो गले जे आपणकर फार्मटा सक्सेसफुल होटा नुह आपणकर छुआर ग्रोथटा केमती आसुची डबल किड आसले कौन ग्रोथ आसुची सिंगल किड आसले कौन ग्रोथ आसुची सेटा को आपन देखा पड़ो। तेणु मो मतर तो मु तो कहबी जेहेतु आमर छेली मैक्सिमम सिंगल किडिंग दौरान तो सिंगल किड गुड़ाक ही भल आसुचंती डबल किड गुड़ाक एते हेल्दी आसुना तो आमर जनरल जो डबल किडिंग आसे ताकू आमे डबल किडिंगटा जे दी थर गोटे मार दौचु डबल किडिंग ताकू आमे सेल आउट आइदर करदे जो मैंने चाहते ताकू आमे दे दो कारण तार छुआ गुड़ाक भल आसबेनी आमको गोटे छुआ आसो से भल आसिले सेटा आमर आमे भाबू आम से प्रॉफिटेबल खाली नंबर अधिक आउथो किंतु छुआर ग्रोथ आसन तो सेटाक आम प्रॉफिटेबल नुह तो फार्मर माने सेमती ही फार्मिंग रो इकोनॉमिक्स टाको जानिया पड़ो आपण को कोटा बेटर आपणकर जदि आपण देखुंट दीटा छुआ आसूची कि 3टा छुआ कि 4टा छुआ चल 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 4टा छुआ आसूची कि 3टा छुआ आसूची किंतु छुआंकर ग्रोथ आसुनी माँकर क्षीर होनी तो छुआंकर मोटालिटी रहिबो से छुआ हवा जहाँ न हवा ता सांगे समान। तेणु आपण माने प्रिफर करंतु जोठी भी भल छुआ आसूची सिंगल छुआ आसूची सेटा बेटर। एटा हमर सीमेंट गुहालटा थिला मुझे कहूली आमर मझे गुहाल डस्ट एटा सब पड़ी देखु जोटा खाल खाल थिला सब डस्ट पड़ी एड़ा पानी पड़गले ये पूरा हार्ड हो सब आ सब गुड़ाक भल माटी गुहाल यहाँ ही फायदा आ कंक्रीट गुहाल जो कादुआ सब कादुटा रहाटा रही केवल किड गुड़ाक अच्छा देखु यहाँ सब ओदा हो माटी गुहाल फायदा कौन से सुखिला जल्दी हो जाए एटा जेहेतु छोट छुआ गुड़ाक माने बाली खाइबे से आम रखुनु माटी घरे कंक्रीट घरे रोचे यही घर सब छुआ गुड़ा रोचे चल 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 देखो आम छुआ गुड़ा एक्टिवनेस चल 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 जो आप आगु जो छुआ देखते फास्ट ये वाला छुआ से छुआ गुड़ाक सेपटे ऊपर शोच चल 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 चल
से छुआ गुड़ाक अलग शोचते सेपटे ये आम छुआ गुड़ा सब भर रही माँ आसले पुणी छड़ा हम से जी चरवाई एगुड़ाक आमर छुआर गोटे छोट अपडेट थिला ଏବେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କର ମୋର ଯେଉଁ ପୁରୁଣା ଛୁଆ ଥିଲେ ସେ 3ଟା ଛୁଆକୁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖନ୍ତୁ ନୂଆ देढ़ मासर ऊपर किड गुड़ाक शोची देखते जोड़ा गत थर सीजन रे जो माँ छुआ होते 8-9टी ता भर ये छुआटा गोटे शोची ये डाल आमर घरे बंधा है डाल घरे ये आ गोटे छुआटा गोटे अच्छे देखते ये छुआ गोटे डाल टिके खाऊँ अभ्यास कराऊँ ये छुआ गोटे देखो 1.5 मास पाखापाखि छुआ ये छुआ मान ग्रोथ देखु देख ये पाखापाखि 8 kg होगा 50 दिन होगा यहाँ को पाखी 45 डेज खंड एठी अच्छी 2टा या तले गोटे शोची खाई आसिक शोची यहाँ हूँ आम पुराणा बैच छुआ आउ 6टा माँ तो बिक्री हो जाते माँ छुआ यहाँ हूँ बाकी ताकू छाड़ी आउ जो 3टा छुआ आमर थे से 3टा छुआ एटा गोटे आपड़ जस्ट इमाजिन करूँ ब्लैक बेंगल रे एतिकी ग्रोथ आपण छुआर केबे आसीबो आउ आमर गंजाम ब्रीड रे एतिकी ग्रोथ छुआर केबे आसुची मैं छुआटा को भी बाहर कर देखा चलो यहाँ भी पाखापाखि 8 kg खंडे आसीगले नौन एक्जाक्टली 8 kg ना भी मैंने 7-8 kg भाया ओजन आसीगला आप ये छुआ गुड़ा धरिया भी एवं आम कष्ट यहाँ 50 दिन छुआ यहाँ सब अधिका वेट अच्छे तो ये गोटा हूँ डिफरेन्स आम डाल बंधा है छुआ खायापी गुहारिया से आंब से भी गुहारिया से लिंब टे बंधा होता खाई सारे छुआ गुड़ाक प्राक्ट कराऊँ ये आमर जमुनापरी मालवा से गुड़ाक अच्छा ब्रीडर गुड़ाक छोट ब्रीडर अदांती वाला ये जमुनापरीटा यहाँ से गंजाम ब्रीड छुआटा तो यहाँ हूँ डिफरेन्स आमर गंजाम ब्रीड आ ब्लैक बेंगल भितर यहाँ गोटे अपडेट थिला रखुची धन्यवाद नमस्कार जय जगन्नाथ।